Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, the great viewers. Good morning, good evening, good night. These best wishes are for whole the world, a peaceful world. Let's strive for peace, prosperity of Muslims and peaceful world. Welcome to program Live with Vijay Kamyana. The great viewers, 2019 ka aagaz hua aur January almost mid January ho chuki hai. 2018 guzar gaya, hum apne great viewers ke saath share karte rahe waqtan waqtan aur aaj hum halki halki jhalkiyan dobara aapke saath share karenge. 2018 mein kya hua, 2018 kaisa raha, kiske liye asuda hal raha, kin ke upar bhari raha, mulk ke upar kaisa raha, hamare padosiyon ke saath kaisa raha, hamare gharon ke upar kaisa raha, iske upar hum aapse aapke saath share karenge, baat karenge. Aur adliya ke faislon ke upar to aap bahut khul ke baat kar chuke. Adliya apna adliya ke faisle bolte hain, suna hai, kehte hain ke judges nahi bolte, unke faisle bolte hain. Chief Justice saab ki rukhsati mein chand ayam baki hain. Ghafil tujhe deta hai ghadiyal manadi, ghafil ye ghadiyal tujhe deta hai manadi, gardon ne umr ek ghadi aur ghata di, gardon ne umr ki ek ghadi aur ghata di. Fir woh gana bhi bada mashhoor tha, din hua din hua main ginu. Bahar kabhi Chief Justice saab ne kala coat pehna hoga, law kiya hoga, wakil bane, process karte karte Pakistan ki sabse badi adalat ke wo munsife ala bane. Malik ne banaya, unhone jo kiya un aur jo karke wo ja rahe hain, aur uske baad phir charagon mein roshni na rahi. Agle hafte koi aur hoga aur hum is pe pehle bhi keh chuke hain, saaki ki inayat jari hai, mehman badalte rehte hain. Supreme Court pe laga hua wo tarazu, uske khoobsurat drakht, wo lalazar, uske gardens, wo wahi rahenge. Pehla Chief Justice, phir chalte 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 Miaan Saqib Nisar sahab ke sar pe ye Chief Justice of Pakistan ki umma baithi. Unhone insaaf kiya, kya kiya? Jawab, Miaan Saqib Nisar sahab, your lordship aapne dena hai aur hisab to sabne dena hai, lihaza is pe ab kuch nahi kaha ja sakta. Hum sirf cheedha cheedha baatein karenge 2018 ke bare mein. Apne nazreen ko hum pehle bhi share karwate rahe aur abhi hum aapko wo 2018 mein Sharif khandan ke saath jo wo gardam aaya, wo unke upar bhara waqt aa gaya, uske upar discussion jari rahi. Khul ke duniya jahan ne unko kya kuch nahi kaha, lekin wo adalaton mein pesh hote rahe, adalaton ka ehtram karte rahe, wo jhuk sar jhuka ke aaye, giraftari di, saabzadi ne giraftari di, unki begum saba begum kulsoom nawaz duniya se rukhsat ho gayi, wo wapas laut aaye. Jabki kaun nahi lauta us pe hum baat karenge, aaya aur kisne adalaton ka ehtram na kiya, judges ne bulaya, adliya ne bulaya, wo kahan chale gaye, wo is waqt kahan hai, sab jante hain. Aur unki kamar mein takleef hai nahi hai, chhodiye, har kaam Allah ke supurd kar dijiye, mulk ko aage leke chalte hain. Hum baat karenge 2018 mein Supreme Court of Pakistan ne Sharif khandan ke khilaf ek GIT banayi. Us GIT mein jo sabse qabile gaur jumla tha, jab uski report aayi, jab sara silsila ho gaya, sazaen hui, bail hui, phir saza hui, us pe ek jumla jo hai wo, chuke Chief Justice of Pakistan Miaan Saqib Nisar sahab ab rukhsat ho hain aur abhi wo maujood hain, 17 ke baad wo bahut se log jo Miaan Saqib janab Chief Justice of Pakistan ke sehe gaate hain, jo unke aage unki gaadiyon ke aage unke sara din nagme gaate hain, gungunate hain. Kisi ne kaha inko Chief Justice saab ko 10 saal ki extension milni chahiye. Ab sab khamosh ho gaye, thande pad gaye hain. Jab unhone koi faisla kisi ke khilaf diya to sari extension jo hain unke jo zuban kholte the,
नारे मारते थे वो गुंग होके रह गई, हुकूमत गुंग हो रखी गई। बल्कि हुकूमत तो कमाल उस पर हम बात करते हैं काबीना पे, काबीना ने जो जरदारी साहब की जीआईटी पे भी हम आते हैं, लेकिन पहले हम पिछली जीआईटी के बारे में जो चीफ ऑफ पाकिस्तान उन्होंने अल्फाज कहे वो जिस तरह उन्होंने खुद फरमाया कि हमारे फैसले याद रखे जाएंगे। जी हां सर, आपके फैसले याद रखे जाएंगे, फैसला भुट्टो का भी याद रखा जा रहा है। क्या हुआ, तारीख ने कबूल नहीं किया और उसको अदरिया के जस्टिस नसीम हसन शाह साहब ने उस पे इजहार निदामत करके कहा कि हमारे ऊपर प्रेशर था, चलिए छोड़ देते हैं। फिर और से बेशुमार फैसले हैं, पहला जो असेंबली डिसॉल्व कर दी गई उसको वैलिडेट अदलिया के जस्टिस मुनीर साहब का फैसला भी लिखा हुआ है। हमूदुर रहमान कमीशन जो जस्टिस हमूदुर रहमान साहब ने ढाका फॉल पे किया था वो लिखा हुआ है, एबटाबाद का फैसला आपके सामने पड़ा हुआ है, जनाब डीजी नैप साहब, जनाब जस्टिस जावेद इकबाल साहब का लिखा हुआ, इन तमाम फैसलों को आपके अल्फाज को ही लेते हैं कि फैसले आपके और अदरिया के याद रखे जाएंगे। और अदरिया को बहाल करवाने वाला दिन भी याद रखिएगा, किस तरह बहाल हुई और किस तरह बेहाल हुई इस पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम जीआईटी पे बनने वाली शरीफ खानदान के खिलाफ जीआईटी बनने वाली पे जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकन साहब साहब ने अल्फाज कहे वो उनके अल्फाज हैं, हम गुस्ताखी नहीं कर सकते कि हमने उस जीआईटी में आईएसआई का तड़का लगाया, निहायत अफसोस है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या कह रहे, क्या जरूरत है, आपने बना दिया जी, आपने बना दिया और सजाएं हो गई, अदालतों में पेश हुए, सारा कुछ हो गया, उन्होंने कबूल किया, उस साथ चलते रहे। फिर जो जीआईटी उसके बाद बनी वो जरदारी साहब के ऊपर बनी, फेक अकाउंट्स, फलूदे वाले का अकाउंट्स, जलेबी वाले का अकाउंट्स, टायर वाले का अकाउंट्स, उसमें से अरबों रुपए, बेशुमार लोग रिक्शे वाले के अकाउंट्स में से हजारों रुपए, हजारों कई अरब, फलां फलां फलां, दैट्स ट्रू। मलक रियाज साहब के ऊपर केस बन गया, उन्होंने सारा मुल्क को क्या कर दिया, आपने उनको तलब किया। बात तो सर, असल बात तो है निप द इवल इन द बड। आप ये अगर कर जाते, अब तो टाइम नहीं है, मलिक साहब खुद कह रहे हैं सारी 20 साल की बात है, हमें तो 30-35 साल इस मुल्क में कष्ट काटते हो गए, आपको भी 40 साल हो गए, सब कुछ हो गया, एक सेठ आवत भी थे, कहां गए, गुमगुश्ता हो गए। मलिक रियाज साहब को बहरिया टाउन का जो टाइटल दिया गया, क्या आप कोई जरूरत कर सकते हैं इस वक्त, जनाब बाजवा साहब कर सकते हैं हिम्मत, चीफ साहब पाकिस्तान मियां साहब आप तो जा रहे, टाइम था आपके पास, उसको डिग आउट करते कि बहरिया का नाम कैसे दे दिया गया। बहरिया का नाम देने वाले जो लोग थे उनके खिलाफ क्या एक्शन हुआ, मलिक रियाज साहब का क्या कसूर है, उनके मुलाजम जनरल, उनके मुलाजम ब्रिगेडियर, उनके मुलाजम बड़े बड़े लोग, नैब के सबका, इससे पहले भी जो नैब के डीजी थे उनकी साहबजादी उनकी मुलाजमा थी, तो मलिक साहब का क्या कसूर है। मलिक साहब ने एक मरले को हाथ लगाते थे वो 100 मुरब्बे बन जाते थे, वो 100 एकड़ बन जाते थे, कराची में सारा कराची जनाब जरदारी साहब और उनकी टीम ने मलिक साहब को दे दिया, इस्लामाबाद बाकी सारा जनरल मुशर्रफ साहब के वो साथी हसैन कंस्ट्रक्शन वाले, मलिक रियाज साहब भाई आप ये देखें कि इनके पीछे कौन है। अब आपने बुलाया, अब आपने उनको क्या कहा, अब हम उनको क्या दोहराएंगे, आपने उनको कहा कि ये पैसे जमा कराएं, आप जा रहे कल क्या होगा आपके सामने है, और आपने तो खुद कहा कुछ केस में वहां अदालत में एक आम इंसान की तरह आगे सुनूंगा, कांच जनाब मियां साहब माय लॉर्ड कहां सुना जाता है, कौन देखता है, कौन पूछता है। छोड़िए, वक्त गुजर गया, खैरियत से जाइए, और तारीख जो है वो खुद फैसले करती रहती है, मालिक कायनात ने तो फैसले करने ही करने हैं। फिर माजरते हैं, माजी में जो सियासतदानों ने एक दूसरे के साथ किया, शर्मिंदगी नदामत माजरत माफ कर दो, शबाज शरीफ साहब ने कहा जरदारी साहब मैं तो सड़क के सीटा का क्या हो गया,
इमरान खान साहब ने कंटेनर में कहा पंजाब के सबसे बड़े डाकू नाम नहीं ले सकता मेरे बड़े मोहतरम है, मुझे इज्जत देते हैं, मैं उनको एहतराम करता हूं, उनका आपके साथ बैठे हुए हैं। सरदारी साहब ने क्या किया मरहूम जहरुल्लाही साहब के साथ, क्या हुआ, कैसे वो शहीद कर दिए गए, वो सारा खानदान इकट्ठे हुआ, वो जरदारी साहब के साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हुए। फिर शेख रशीद साहब के बारे में कंटेनर पे खड़े होके या पहले टॉक शोज में कप्तान ने क्या कहा, मैं चपरासी भी नहीं रखूंगा, साथ बैठे हुए तमाम मुशर्रफ की टीम साथ बैठी हुई है, ये माजरतें। लेकिन 70 साल में जो मुल्क का कचूमर निकाल दिया गया है, इसके ऊपर दुआ करते हैं कि चलिए सब कुछ भूल दीजिए। कप्तान साहब मैं भी कह चुका हूं मैं तो कुछ भी नहीं हूं, बड़े बड़े जो बहुत बड़े लर्नर साफी हैं वो कह चुके हैं, सब कह चुके हैं कि आइए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और पीछे क्या हुआ इस पे मिट्टी पाओ। लेकिन जरदारी साहब की जीआईटी पे हम बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद, कि उस जीआईटी के बाद जो हुकूमत ने फैसले किए तमाम पेंड ही बंद था और सबको ईसीएल पे डाल दिया, चीफ जस्टिस साहब आपने क्या कहा निकालो, उन्होंने क्या कहा इस पे हम बात करेंगे। मगरब की अजान का वक्फा हुआ चाहता है, अजान मगरब के बाद हम फिर लौटेंगे, हमारे साथ रहिए और कीप वॉचिंग DNN अपने मेजबान यूकूब जावेद कमयाना के साथ। वेलकम बैक द ग्रेट व्यूअर्स, अजान मगरब के वक्फे के बाद हम दुआ गो हैं कि परवरदिगार तमाम आलम इस्लाम के ऊपर रहम फरमाए और परवरदिगार पाकिस्तान के ऊपर भी करम फरमाए, हमारा मुल्क आगे चले। तो आइए हम आपको दोबारा इस बात को शेयर करवाते हैं कि फिर सिंध में एक जीआईटी बन गई, जरदारी साहब के फेक अकाउंट्स थे सही अकाउंट्स थे, क्या हुआ, लेकिन बड़ा स्टेप था जरदारी साहब की वो बात सारी जो उन्होंने 2-3 साल पहले भड़क मारी थी, मैं इंट सिंह बजा दूंगा, होशियार होशियार होशियार, और उन्होंने बांगे धोल का चेयरमैन नैप की क्या बजा रहे हमें पकड़ जाए, बाद में जीआईटी बनी, या उन्होंने कहा कि हम इसी तरह पे काम करेंगे, फिर उनको ये जरूरत पड़ी और उन्होंने बलोचिस्तान के साथ क्या किया, बलोचिस्तान की हुकूमत के साथ धर्म तख्ता किया, क्योंकि वो तो चेस के बादशाह हैं, वो बहुत बड़ा सियासतदान है, जरदारी साहब दोस्तों के दोस्त हैं, बड़े सियासतदान हैं, काश उन्होंने कुछ सिंध की आवाम के लिए भी किया होता। और फिर स्विस अकाउंट्स हम लेने निकले, करोड़ों रुपए हमारा नुकसान हो गया, करोड़ों डॉलर का नुकसान हो गया, सिरे महल का एक शोशा छोड़ा वो किसका किधर गया, बैंक अकाउंट्स किधर गए, पेरिस के महल किधर गए, सारा कुछ किधर गया, न्यूयॉर्क में फ्लैट निकल आई, किसकी नहीं है बाहर ज्यादा, किसका कारोबार बाहर नहीं है। मुझे मियां वाशिफ साहब की बात अदालत में उन्होंने कही कि अगर काम करें तो फिर हिसाब दें, काम ना करें फिर हिसाब दें। एनीवे सिंध में फिर जरदारी साहब की जरूरत हुई और उन्होंने चेयरमैन सेनेट जो है बड़े धड़ल्ले के साथ अपना मुंतखब करवाया और कप्तान साहब ने भी उनको सपोर्ट किया और वो जनाब सजरानी साहब चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए और उसमें जरदारी साहब का कमाल हाथ था, वो हुनर तो कमाल है और कई मुकदमे भुगते जेलें भुगती। ये जीआईटी जो बनी ये कहां बनी किधर बनी हमें इससे गर्ज नहीं है, लेकिन इस जीआईटी ने जो रिपोर्ट दी अभी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में सबमिट हुई थी, या अगर इफ वी आर नॉट मिस्टेकन होनी थी, सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होना था, बेंच के सामने पेश होनी थी, लेकिन वो घर घर में हर चैनल पे थी, चैनल पे चल रही थी, हमारा हाल तो ये है। और हम अंदर की बातें बाहर और कौन देते हैं, गरीब आदमी तो नहीं दे सकता। जीआईटी की रिपोर्ट आई और उस पर जनाब चीफ जस्टिस साहब ने गौर फरमाई, एक रिपोर्ट 2018 की जीआईटी की रिपोर्ट है जो आप जिसके बारे में आपको हम बता चुके हैं, सारी कौम जानती है, अगलिया जानती है, जनाब चीफ जस्टिस साहब जानते हैं या फिर ऊपर वाला जानते हैं या शरीफ खानदान जानते हैं कि व्हाट्सएप क्या था, एडिशन क्या थी, डिलीशन क्या थी, किसने किया क्या किया,
वो हजारों लाखों पेज घंटों में छप गए, नहीं छपे छोड़िए। ये जीआईटी की रिपोर्ट सबमिट होने से पहले जब सारे मुल्क में उसका एक एक वर्क एक एक लफ्ज हर बच्चे की जबान पे था, तो चीफ जस्टिस साहब ने इजहार नाराजगी किया और उन्होंने जो सख्त बरहमी का इजहार किया वो भी काबिल जिक्र है। और वो बात, वो उनके अल्फाज भी उनके फैसलों की तरह, अदलिया के फैसलों की तरह याद रखे जाएंगे कि ये एडिशन किसने की है और वजीर आला का नाम आपने इसी पे डाल दिया, निकाल दीजिए। बराबर मासूम बच्चा है, वो अपनी वालदा मोहतरमा बेनजीर शहीद साहिबा की लेगेसी आगे लेके जा रहा है, वो करीन बच्चा है। माय लॉर्ड, जीआईटी ये नहीं कह रही, जीआईटी ने अपनी रिपोर्ट जो दी है उसको फिर अदालत देखे। जब आप सारी जीआईटी को या तो उठा के फेंक दें कि ये सारा फ्रॉड है और ये जीआईटी सारी फ्रॉड है, या ये फिर देख लीजिए आपने तो जो कहा और उसमें आपने कहा कि ये नाम निकाल दीजिए, हम गुस्सा ही नहीं कर सकते। हम तो अर्ज कर सकते हैं, हम गुस्ताखी करने की जरूरत ही नहीं कर सकते, लेकिन जो इस वक्त की एग्जिस्टिंग काबीना ऑफ कप्तान साहब है, उन्होंने इस जीआईटी में जो आपने हुक्म सदर फरमाया कि ये जो नाम है इनको डिलीट कीजिए, और आपने कहा कि बिलावल के बारे में जो कह दिया उस बच्चे की दयानदारी का आपने सर्टिफिकेट कह दिया, एथेंटिकेट कर दिया, मुराद अली शाह साहब का नाम निकालने के लिए कह दिया, ईसीएल से निकालने के लिए कह दिया, और वफाकी काबीना ने क्या कहा क्या किया आपके सामने है, और फिर आपके बेशुमार डिसीजंस, आप हॉस्पिटल्स में गए, मिठी में गए, रेगिस्तानों में गए, चुरस्तानों में गए, राजस्थानों में गए, हर जगह गए, सरहद में जाके आपने उनको कहा कि कोई हाल नहीं, कोई काम नहीं किया। पंजाब में वजीर सेहत को आपने बुलाया, तलब किया और आपने तबीयत साफ कर दी। कल आपने उनको कहा कि आप काम करती रहें, आपके ऊपर कोई दाग नहीं है। माय लॉर्ड, आपने जब कह दिया, जब अस्पतालों का ही बुरा हाल हो गया, जब सारा आपने कह दिया बुरा हाल हो गया, तो फिर ये पैटिंग की तो समझ से बाहर है, या ये बात बांगे दौर होनी चाहिए कि पंजाब के हॉस्पिटल स्टॉप पे वजीर सेहत कमाल और तमाम सूबा बा कमाल, फिर आपने बहुत खूबसूरत अल्फाज कहे कि ऑरेंज ट्रेन कब बनेगी, टाइम दिया जाए, और ये एक गिफ्ट है गरीब लोगों के लिए, पंजाब के लोगों के लिए। चलिए, आपने बड़े बड़े बड़ा दिल करके ये बात कह दी, हम आपसे ये गुस्ताखी करेंगे और आपसे अदब से दरखास्त करेंगे, क्या ये मुमकिन है कि जिन्होंने डेढ़ साल इसको होल्ड रखा, इसको तबाहो बर्बाद करने के लिए इंट्रीक किया, कोई है मसीहा जो उनको भी टांग दे? ये डेढ़ साल और ये अब तक चल चुकी होती तो आपके ये अल्फाज सुनहरे अल्फाज लिखे जाते। और फिर मुझे बहुत अच्छा लगा, हमें बहुत अच्छा लगा कि डीजी नैप जावेद इकबाल साहब बहुत कम वो मीडिया पे आते हैं, सॉलिड बात करते हैं, बल्कि उन्होंने सभा तो बहुत ही स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स अपनी नैप टीम को कैंडे में रखने के लिए कह दिए और वाजे अल्फाज में कह दिया कि बंदे दे पुत्र बनो और इंसानों की इज्जत करो, क्योंकि माजी में भी ये था कि जिसका नाम नैब आया वो घर वालों को अल्लाह के सुपुर्द कह देते थे और घर वाले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कह देते थे, लेकिन अब वो दौर नहीं है। ये नैब मुशर्रफ साहब वाली नहीं है, ये नैब एक इदारा है, वफाक के अंडर इदारा है, इंडिपेंडेंट इदारा है, तो इसमें इन्वेस्टिगेशन होती रहेंगी, होनी चाहिए। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, माय लॉर्ड, आपने कहा कि खातून लाहौर में जो डंडा लिए फिरती हैं, नैब की ऑफिसर हैं, वो लोगों को डराती हैं, बुलाती हैं, तो अगर कोई सिस्टम ही ठीक कर दिया जाए। सरहद में नैब कप्तान साहब ने लपेट के रख दी और यहां कप्तान साहब वजीर आजम पाकिस्तान फरमा रहे हैं कि नैब हमारे अंडर नहीं, इंडिपेंडेंट अदारा है, चलने दीजिए, काम करने दीजिए, उनको अपना काम करने दीजिए और उनके ऊपर चेक रखिए। फिर सियासतदानों का भी अपना बुरा हाल है, तो सियासतदानों ने अगर कोई काम अच्छा किया होता
तो नैब इस तरह फिर उनके साथ क्यों सलूक करती? मियां साहब का जो एहतसाबुर रहमान था उसने क्या किया? उसने जंग ग्रुप का ऐसा पीछा किया कि जंग को पोलियो हो गई और एक सफे पे आ गया। मीर शकील रहमान बेचारा भागता फिरता था, डरता फिरता था, और इस नाचीज ने जाके सैफ रहमान साहब को कहा कि कोई खुदा के खौफ खुदा करें। एनीवे वो इस वक्त टॉपिक नहीं है। अगर हुकूमतों ने, अगर लॉ मेकर्स ने, अगर हमारी असेंबलियों ने कोई खौफ खुदा किया होता, कानून साजी की होती, तो ये 20-20 साल 25-25 साल मुकदमे इस तरह ना बनते, लाखों केस अदालतों में ना पड़े रहते, फाइलों के ऊपर घुन लग गई, मिट्टी लग गई, लोग जेलों में गल सड़ गए। ये किन का काम था? ये कानून साजी थी कि कितने एक साल के अंदर अंदर केस का खत्म होना, 6 महीने के अंदर या मिलिट्री कोर्ट्स में फैसले रैपिड हो सकते हैं, तो हमारी अदालतों में क्यों नहीं हो सकते? जब चाहा, जब सुप्रीम कोर्ट ने चाहा, तो घंटों में फैसले हो गए, जीआईटी भी बन गई और सुपरवाइजरी जज भी मुकर्रर हो गए। तो यही अगर जनाब माय लॉर्ड, अगर आप बहुत जगह पे गए, आप सिंध में गए, बड़े तामकराक से आपने जाके वहां उनको कहा कि ये क्या हाल किया हुआ है, पानी चेक किया, सारा देखा, सेहत का निजाम देखा, हॉस्पिटल्स देखे, दूध को चेक कराया, ये वे कॉलिंग कार्ड्स जो हैं, एक बहुत अच्छा फैसला था, गरीब गुरबा को बड़ा इससे फायदा हुआ, क्योंकि गरीब लोग इस्तेमाल करते हैं ज्यादा, पड़े लोगों को तो फ्री मिलते हैं। बेशुमार काम आपने किए, लेकिन माय लॉर्ड, आपने अपने साथ, अपने पहलू में, जहां जहां भी आप सुप्रीम कोर्ट बैठती है, उसके पहलू में आपकी अदालतों में क्या हो रहा है, काश आप वहां भी जाते और आप देखते कि लोगों के साथ क्या हो रहा है। वो आपको मालूम है, इसलिए कि आप मोइन कुरैशी साहब की तरह नहीं आए, आप प्रोसेसों के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने। तो और अगर आप इनकी तरफ देखते, तो फिर तारीख में आपके नाम सुनहरी अल्फाज में लिखे जाते और कहीं दुनिया में साकिब निसार रोड का नाम भी लिख दिया जाता। आप डैम बनाने, आपने बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा फैसला आपने, जिन लोगों को यह काम करना था उन्होंने नहीं किया, आपका इनिशिएटिव बहुत अच्छा था, आपने पैसे इकट्ठे किए, लंदन गए, सारा कुछ हुआ, वो आपने खुद ही कह दिया, जब बात खुली तो वहां मालूम हुआ कि आपके साहबजादे की वहां ग्रेजुएशन सेरेमनी थी, आप गए, आप किन के साथ मिले, कौन आपके साथ फोटोग्राफी कर रहा है, आपने, आप उनको धुतकार देते, आपके साथ कौन कौन बैठा है जिनका इस मुल्क से कोई तल्लक ही नहीं है। एनीवे, आपने डैम का एक इनिशिएटिव लिया, बहुत अच्छा, खुदा करे वो बन जाए, लेकिन असल डैम जो था वो इंसाफ का डैम है, उस पर पायलॉट 70 साल हो गए, कुछ काम नहीं हुआ। क्या आप इस बात से मुतफिक हैं माय लॉर्ड, कि हम गलत तो नहीं कह रहे, कि क्या आप मुकमिन हैं? आपने कल परसों ही कहा कि लोगों को इंसाफ नहीं मिल सका। फैसलाबाद में यंग लॉयर्स, ओल्ड लॉयर्स, मिडल लॉयर्स, अदालतों के ताले लगा दिए, अदालतों में ताले लगा दिए, दफातर बंद कर दिए, रुश्वत कर दिया, बेइज्जत कर दिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मंसूर शाह साहब की अदालत तोड़फोड़ कर दी, मुल्तान में जज साहब को मारा गया। ये बेहरार भी, इस पे आप काउंसलिंग करते, इन बच्चों को बुलाते, इनको समझाते, इनकी तरफ आपने ध्यान ही नहीं दिया। एक्शन तो चलिए आप नहीं ले सकते थे, इसलिए कि आप वकील थे और ये बरादरी आपके बच्चे थे, अदलिया बहाल कराने में भी ये तहरीक सबसे पहली उठी, रिजर्वेशन थी, लेकिन इनकी काउंसलिंग तो हो सकती थी। यंग डॉक्टर्स ने तबाही मचा रखी है, कोई काउंसलिंग नहीं। हेल्थ मिनिस्टर साहबा जो है, वो मैंने उनको उस दिन गुजारिश की कि आप मेहमान खाना जाके जिना हॉस्पिटल का चेक कर रही हैं, आपका क्या काम है? मेहमान खाने वजीर आजम पाकिस्तान ने बना दिए हैं, अच्छा काम है, एक नेक काम है, लेकिन मुझे तो ये खौफ है कि उसमें जाके कहीं दहशतगर्द भी ना ठहरने शुरू हो जाए, उसकी अगर प्रॉपर आईडी नहीं होगी तो खुदा ना खास्ता वहां नुकसान ना कोई हो जाए, लिहाजा उसकी सिक्योरिटी जो है वो टाइट होनी चाहिए। बड़ा नेक काम है, बहुत ही अच्छा काम है, लेकिन वहां हड हराम हराम खोर जाके ना ठहरना शुरू हो जाए और वो दारुल अमान की तरह जुराइम के अड्डे ना बन जाए। लिहाजा कप्तान साहब, इस पे तो आप मेहरबानी फरमा के उसके ऊपर प्रॉपर थॉरली चेक्स रखवाएं, ताकि वो जो आपका नेक मिशन है वो जारी रहे और उससे गरीब लोगों को फायदा हो, ना कि हमारे लिए एक मुसीबत बन जाए। लिहाजा मैंने मोहतरमा
डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हमारे दोस्त कैप्टन अमर कमाल जो हमारे साथी थे पीए में, उनकी बहन है, हमारी भी बहन है, हमने उनसे कहा कि ये आपका काम नहीं है, ये तो आपके स्टाफ का काम है, वो आप जाके देखें कि एक नौजवान पीजी डॉक्टर जो है वो बेचारी अपने हॉस्टल में मर गई, कोई रिजल्ट नहीं, कुछ नहीं, खामोशी है, फिजियोथेरेपिस्ट आपस में डॉक्टर लड़ रहे हैं, मार रहे हैं, इमरजेंसी बंद हो गई, अदवियात आपने गुजरांवाला या शायद किसी एक डिवीजन के सीओ हेल्थ को उसके ऊपर चार्जेस लग गए कि वो जानी सारे टेंडर करते थे दवाइयां, ये तो हर हॉस्पिटल में हो रहा है। मैं आपको ये टिप्स पे गिना सकता हूं, बताइए कि जो ये सारी सब स्टैंडर्ड दवाइयां जिससे लोग मर रहे हैं, क्या डॉक्टर साहबा यास्मीन राशिद साहबा आपको नहीं पता? आप वजीरे सेहत सीएसएस करके नहीं बनी, आप नीचे से एमओ थी, डॉक्टर, रिनोम डॉक्टर, बड़े घर से, किसी पैसे की कमी नहीं, कोई आप राशि नहीं है, लेकिन काम कोई और करें। आपके कुलीग्स जो हैं, जो एमएस लगे हुए हैं, उन्होंने लुट डाली हुई है, कोई केयर नहीं कर रहा। अगर न्यू हॉस्पिटल में जो आई वार्ड आई यूनिट है वो प्रोफेसर असलम साहब बेहतरीन वंडरफुल रन कर सकते हैं, तो बाकी हॉस्पिटल्स में आपके आप जरा अगर नजरे इनायत करें जाएं तो ये मेहमान खाने चेक करने के बजाय, वजीर आजम इमरान खान साहब को खुश करने के बजाय अल्लाह को खुश करें और सेहत के डिपार्टमेंट को से महकमा सेहत को बेहतर करें। हम बहुत बेहतर हैं, मैं पहले भी कह चुका हूं कि बर्तानिया में या यूरोप में या अमेरिका में कनाडा में एमरजेंसी का बुरा हाल है, वहां लोग रुल जाते हैं, एक जीपी जो है वो थानेदार बना हुआ है, लेकिन हमारे यहां अय्याशी है, एमरजेंसी में भी लुकआफ्टर होता है, दवाइयां गरीबों को फ्री मिलती हैं, मौज है, हम इसको और बेहतर कर सकते हैं। उम्मीद है कि वजीर सेहत भी ख्याल रखेंगे और वजीर इत्तला पंजाब जो है जनाब चौहान साहब से, हमारे छोटे हैं, हमारे भाइयों से भी, हमारे भाइयों की उम्र के होंगे, हमारे बच्चों की तरह हैं, वो मेहरबानी फरमा के अपने आप को मेच्योर रखें। वजीर आला वहां बहावलपुर गए हुए थे, आप पीछे मुस्कुरा रहे थे, बिहेव लाइक ए जेंटल वजीर इत्तला, पता चले आप ह्यूमर रहें, गपशप करें, लेकिन ये कई आए कई चले गए, आज आप हैं कल कोई और होगा, पहले कोई और था। आप अपना बिहेवियर लोगों के साथ प्यार से मिलें, प्रेस से इज्जत से मिलें, और प्रेस वाले बच्चों को भी मैं दरखास्त करूंगा वो भी डंडा लेके पीछे ना पड़ जाया करें, माइक मुंह में दिया जा रहा है, बात करनी चाहती है कोई बेचारी औरत नहीं चाहती, आप लगे हुए हैं, आप भी तहम्मुल बुर्दबारी से काम लें ताकि हम आगे चले। फवाद चौधरी साहब, मैं उनका रवैया लोगों ने नापसंद किया हुआ था, थोड़ा सा उन्होंने बेहतर किया है, क्योंकि उनकी दो तीन पार्टियां हैं, वो स्पोक्स इस हुकूमत के भी स्पोक्समैन है, माजी में भी रहे। आइए हम अपने रवैयों को बेहतर करें। आपने कभी नहीं सुना होगा कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने लोगों के साथ बदतमीजी की है, माजी में अपोजिशन में रहकर सारे ढोल ढमक के असेंबली में करते हैं, सोबर तरीके से, यकूब अली खान साहब वजीर खारजा थे, इज्जत से जाते थे, लोग देखते थे, वजीर खजाना एम एन अकेली थे पूरे पाकिस्तान, मशरकी पाकिस्तान से, कमाल लोग थे। लेट्स बिहेव जेंटली। तो हमारी गुजारिश है कि जो वफाकी कबीना साहब, वफाकी कबीना जो परसों चौथ फैसले किए हैं वो बेहतर समझती है, हिज लॉर्डशिप आप रवाना हो रहे हैं, हमारी तरफ से खैरियत से जाइए, विश यू बेस्ट ऑफ लक, और एक छोटा सा वक्फा, मिलते हैं एक वक्फे के बाद।